आज सुबह मैं भागकर छत पर गया क्योंकि सत्यम ने मुझे बताया कि उसने कल एक कबूतरी पकड़ी है और ये है वो कबूतरी जो कल मेरी गैर मौजूदगी में पकड़ी गई है। दरअसल कल शाम को जब सभी कबूतर छोड़े थे तो अचानक से ये कबूतरी हमारी छत के चक्कर लगाने लग गई। फिर जब हमारे कबूतरों ने थोड़ी हिलजुल की तो ये कबूतरी सीधा हमारी छत पर बैठ गई और बाकी कबूतरों के साथ दाना खाने लग गई। जब इसे लॉफ्ट के अंदर करने की कोशिश की तो ये थोड़ा डर गई, पर सत्यम ने दाना दिखाकर इसे पकड़ ही लिया और अब आप इसको अच्छे से देख सकते हो। फिर हमने